दोस्तों आज का टॉपिक है बच्चों की खांसी के लिए। बच्चों की खांसी के लिए एक सिरप आता है एक्सपेक्ट पीडी के नाम से। इसके अंदर एम्प्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और टर्बुटालिन का कॉम्बिनेशन है। ये ब्रोंकोडिलेटर है, साथ ही साथ म्यूकोलेक्टिक है, यानी कि ये कफ को निकालने के लिए, कफ को डाइल्यूट करने के लिए इस सिरप को दिया जाता है। एल्कम फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा यह बनाया गया है। इसकी कीमत जो है 100 रुपये है। ये शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, तो बिना डॉक्टर की सलाह के इसको नहीं लेना चाहिए। इसकी डोज 2.5 मिलीलीटर से लेके 10 ml तक की होती है अकॉर्डिंग टू बॉडी वेट, तो डॉक्टर की सलाह से ही इसको लेना चाहिए। इसी प्रकार की छोटी और महत्वपूर्ण जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार।